جلوہو بھائی جلوہو بھائی اے بھائی اور کھو جاؤ زندہ صاحب کے بولو ہم تمہارے ساتھ ہیں جیسے صاحب کے بولو ہم تمہارے ساتھ ہیں جیسے صاحب کے بولو ہم تمہارے ساتھ ہیں ہمارا نتا کیسا ہوں زندہ صاحب کے ہوں ہمارا نتا کیسا ہوں زندہ صاحب کے ہوں चुनाव बाकी है लंबा है दूर है और मैं आज की बैठक में उपस्थित हमारे संजय निरुपम जी सभी यूनियन के पदाधिकारी और सभी ऑकर्स भाई और बहनों मजा नमस्कार सग्या जय महाराष्ट्र आज की बैठक जो हो रही है संजय जी ने कहा है कि बहुत ही ऐतिहासिक है पहली बार कोई मुख्यमंत्री आज तक के इतिहास में ये हमारे हॉकर्स भाई और बहनों के साथ संवाद कर रहा है ये बात तो सही है लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि मैं भी एक मैं कहता हूं ये सरकार सर्व सामान्य आम आदमी की सरकार है और इसलिए मैंने आपसे मिलने का आपसे बात करने का निर्णय लिया क्योंकि मैं भले मुख्यमंत्री के रूप में काम कर रहा हूं लेकिन आज भी कल भी और आगे भी एक कार्यकर्ता के रूप में मैं काम कर रहा हूं इसलिए संजय निरुपम जी ने और हमारे दयाशंकर जी ने कुछ बातें कही है हमारे इसमें मराठी वॉकर्स के लिए अरे मातृभाष सगन तो मैं केला के ला। आणि सगळे नि एक आहेत मगाशी संजय निरुपमजीनी बघितलं सांगितलं मराठी अमराठी हिंदू मुस्लिम असं काय भेदभाव आपल्याला शेवटी एकच आहे की आपल्याला आपला, आपला व्यवसाय आज खरं म्हणजे फेरीवाले आणि नागरिक हे दोघांचे एकमेकाशिवाय काय करमते काय जमणारच नाही काय म्हणतो आपण त्याला मराठीमध्ये ना तुझं माझं जमेना, तुझ्या वाचून करमेना बरोबर ना आपली एक दुसऱ्याची गरज आहे कारण लोक तुमच्याकडून विकत घेतात म्हणून तुम्ही आणि फेरीवाले आणि नागरिक जनता एक बरोबर संजय जी एक रिश्ता आहे दोनों एक दूसरे की जरूरत है में तुम्हाला तुम्हारा सांगतो की आता हाईकोर्टा ने जे आदेश के लिए फार कड़क शब्द मधे बहुत ही उनका स्टेटमेंट जो है वो लीगल फेरी वालों के खिलाफ नहीं इलीगल फेरी वालों के खिलाफ में उनका स्टेटमेंट है और इसमें अभी संजय निरुपम जी ने कहा है मैं उनको धन्यवाद देता हूं कि फेरी वालों के पीछे खड़े रहने वाला हमारा नेता है वो और इसमें ये बात है हमें दोनों को देखना है जनता को भी देखना है फेरी वाला और जनता इसको हम अलग अलग नहीं कर सकते तो उनको तकलीफ भी ना हो कोर्ट ने ऑर्डर किया क्योंकि कई जगह पर उनको चलना भी मुश्किल होता काही ठिकाणी नागरिकांना ही मुश्किल आहे नागरिक ते पण आहेत नागरिक तुम्ही पण आहे त्यामुळे आपण एक दुसऱ्याला पूरक असा निर्णय घेतला पाहिजे आणि म्हणून नागरिकांना देखील चालताना त्रास होता नये नोकरीवरून आल्यानंतर काम से के उसको जितना समय गाडी वहां तक आने के लिए लगता है उससे ज्यादा समय स्टेशन से बाहर जाने के लिए लगना चाहिए क्या ये बात में आप सहमत है ना, ना। पूरा, ना। पूरा। ना। आनी ये संजय निरुपम मनाले कि दहा वर्ष टाउन वेंडिंग कमेटी बनाने बराबर है अभी यहाँ से आने से पहले मैं कमिश्नर से और संबंधित विभाग से बात करके आया हूँ पुलिस डिपार्टमेंट और म्युनिसपल कमिश्नर उनको मैंने कहा है कि आप हॉकिंग जोन नहीं बनाएंगे तो लोग फिर अपना पेट भरने के लिए यहाँ वहां ठेला लगाते गाड़ी लगाते आप जल्द से जल्द अधिकृत हॉकर जोन बनाना जरूरी है और पहले तो टाउन वेंडिंग कमेटी बनाना चाहिए मुझे मैंने उनको निर्देश दिए दे हुए हैं कि 31 अगस्त तक 31 अगस्त से पहले एक टाउन वेंडिंग कमेटी बनाना जरूरी है उसका निर्णय लो। अब इसमें कौन रहेगा इसमें फेरी वाले रहेंगे इनके लीडर लोग रहेंगे और इसमें ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए देखो आप लोग खुद ठेला तुम्हें स्वतः बसता ना बराबर ना पण काही लोक न बसता पैसे घेतात ते चालेल तुम्हाला ते इलिगल आहे ना म्हणून आपण स्वतः व्यवसाय करतो आपण स्वतः तिथे आपला आपली रोजीरोटी करतो त्यांच्यावर अन्याय होणार नाही अन्याय होऊ देणार त्यासाठी नागरिकांना देखील त्रास होता कामा नये कोर्टाने जे आदेश दिलेले आहेत कोर्टाचा देखील आपल्याला कुठे अनादर करायचा आहे का बिलकुल नाही कोर्टाचा रिस्पेक्ट ठेवायचं आहे ना कोर्टाचा आपण आदर करणारे लोक आहोत पण त्याचबरोबर आपलं पोट पण भरलं पाहिजे आपला व्यवसाय पण चालला पाहिजे रोजीरोटी पण चालली पाहिजे कोर्टाने असं काही म्हटलं नाही की बाबा जे अधिकृत फेरीवाले आहेत त्यांना काढा पण जे अनधिकृत आहेत कुठेही बसलेले आहेत नागरिकांना ज्याचा त्रास होतोय ते फेरीवाली हटवा आणि हे तुम्हाला मान्य आहे ना तुम्हाला लिगल आता सगळे तुम्हाला संजय नेरुकर सांगितले सगळे लिगल आहे स्वनिधीचा पण पैसे भेटले तुम्हाला भरपूर सगळ्यांना भेटले आणि म्हणून प्रधानमंत्री मोदयांनी पण म्हणूनही बी हे जो गरीब फेरी वाले जो है उनको कुछ सपोर्ट करने के लिए पहले दस हजार रुपया था ना वो वापस भी करने के बाद बीस हजार और उसके बाद पचास हजार किसको किसको मिला है बीस हजार किसको किसको मिला है मतलब आप लोग ने ईमानदारी से दस हजार वापस किया है बरबर ना हाँ लेकिन इसलिए अभी फेरी वाले जो है उन्होंने हॉकर जो है हमारे भाई और बहन उनको इतना ही में मैं कहूंगा बाकी मैं ज्यादा कहता हूँ अभी ये संजय निरुपम जी ने जो कहा है पहले फेरी वालों का आंकड़ा निश्चित करें अभी बत्तीस हजार में चुनाव होगा तो गड़बड़ हो सकती है इसलिए हमें ट्रांसपेरेंसी लेके मैंने कहा है सर्वे करो अभी एक सर्वे बीच में किया उन्होंने नहीं नहीं अभी अभी एक सर्वे किया है मुझे कहा कि अभी एक सर्वे हुआ है नहीं हुआ मतलब नहीं मतलब जो नीचे के अधिकारी है उन्होंने कमिश्नर को कह दिया है हो गया सही इसलिए मैंने छह महीने से पहले हुआ है छह महीने पहले के बाद सर्वे नहीं हुआ सर चौदह के बाद सर्वे नहीं हुआ नहीं हुआ पहले उनको पहले सर्वे करो सर्वे पहले करो और जितने लीगल फेरी वाले हैं जितने भी फेरी वाले हैं उसका आंकड़ा आइडेंटिफाई कर लो अब ये सर्वे करते समय अभी हॉकर जोन भी कहीं कही कोई पहले किया है ना उन्होंने तो चार सौ चार सौ पुस्तक हॉकर जोन, जोन अरे पुस्तक किया है, नहीं? है ना? नहीं। तो हाँ जो हाँ तो उनको मैंने कहा है जो बनाया है नहीं बनाया है छोड़ दो अभी आप जब सर्वे करने जाओगे हॉकर लोगों का तभी आपको नई हॉकर जोन की जगह भी आपको दिखाई पड़ेगी कहाँ कहाँ हम लोग इनको रख सकते हैं कहा इनका धंधा हो सकता है बराबर ना कहा यहाँ पर उनके कस्टमर जो आ सकते हैं वो वो भी ढूंढो तो क्योंकि अपने को सबको हॉकर जोन बनाना है अभी हकर जो नहीं बनाएंगे तो, तो कहीं ना कहीं तो लोग बैठते और फिर इसलिए कोर्ट का ऐसा निर्णय होता है अभी मैंने उनको कहा है कि ये पूरी तरह ये पॉलिसी बनाओ और इसमें ट्रांसपेरेंसी लाओ जो हकीकत में अपना काम करते अपना व्यवसाय करते संख्य जी बराबर है उनको न्याय मिलना चाहिए बराबर है कुछ लोग ऐसे भी है कि खाली नंबर उनके पास है पैसे कोई लेता है दूसरा मेहनत दूसरा करता है पैसा तीसरा लेता है ऐसा चलेगा इसके नहीं, नहीं। नहीं। खिलाफ है ना आप लोग नहीं, नहीं। तो देखो मैं भी उसके खिलाफ हूँ और जो सही में अपना व्यापार करता है ये फेरी वाला भी एक तो व्यवसाय है ये भी अपना बिजनेस है और इसमें जो भी वहां पर सब लोग आज मुंबई में और अभी मीरा महेंद्र से भी है उधर अलग हो जाएगा पूना है इधर जलगांव में है ये पॉलिसी कभी बनी क्या दस साल पहले साल गए अभी मैं मुख्यमंत्री बनने के बाद कई निर्णय लिए बोले अभी पच्चीस साल से हुआ ही नहीं बोले इसलिए कब मुझे मुख्यमंत्री बनना पड़ा सब करना बोले संजय जी ऐसे ऐसे निर्णय हुए ये ऐसे ऐसे योजनाएं हो गई ये पहले कभी नहीं हुई कुछ निर्णय और क्या हुआ उसमें वो लोग को भरोसा हो गया कि ये मुख्यमंत्री निर्णय लेने वाला है ये मुख्यमंत्री जो भी सवाल है समस्या है उसको छुड़ाता है तो मेरे दो साल के बहुत कम समय में इतने लोग आ गए हमारा काम करो हमारा काम तो भाई दस पंद्रह बीस साल आप कुछ नहीं किया बोले तभी मालूम होने वाला है है अभी होने वाला मुझे भी उस बात की खुशी है कि हमारी सरकार में कई निर्णय हो गए आज देखो आप ढाई साल पहले का, का काम देखा आपने ढाई साल की सरकार का काम का का देखा नहीं अभी दो साल की सरकार का काम भी देख रहे हम लोग कहाँ घूमते है रास्ते पे फील्ड पे के किसान का नुकसान हो गया तो किसान उनके खेती में जाते हैं आज प्रोजेक्ट शुरू है सब सब प्रोजेक्ट जो बंद पड़े थे पहले अभी प्रोजेक्ट भी शुरू है ना सब प्रोजेक्ट मुंबई को हम मुंबई में देखो संजय जी कितने साल से खड्डों का सामना कर रहे खड् का अभी आपको मैं बताता कि हमारी सरकार आने के बाद हमने निर्णय लिया अगले दो तीन साल में मुंबई गड्ढों से मुक्त होनी चाहिए घटना नहीं होना चाहिए मुक्त मुंबई पाइजे तुम्हारा आता पहला निर्णय हमें का या मुंबईतले सर्व रस्ते सीमेंट कॉन्क्रीट चेजे काम चे। चालू की ना है? आता दोन वर्ष पूर्ण खड्डे मुक्त मुंबई में अगले पच्चीस साल आपको एक भी खड्डा नहीं दिखेगा कॉन्क्रीट का रोड होगा तो नहीं दिखेगा इससे पहले क्यों नहीं हुए दस पंद्रह बीस साल पहले अगर करते तो कितने एक्सीडेंट हो गए कितने लोग मर गए कितने पैसे खर्च हो गए वो पानी में गए ना સবંરો કલે સભેવષે તે પિલે ઼ે જેએ ને જરે અતે xana ઺ જે ને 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 ન� इंग्रजांच्या काळात रस्ते धुत होते आता एकनाथ शिंदेच्या काळात पण रस्ते धुतात की नाही रस्ते रस्ते कभी दोते समय आपने। माँपन का करतो है। कमी धुते व समजे का आपण कधी बघितले का मग आपण डीप क्लीन ड्राईव्ह का करतोय लोकांच्या आरोग्यासाठी प्रदूषण कमी होण्यासाठी कधी रस्ते धुताना बघितलं होतं गेल्या पंचवीस वर्ष सग काम मला मुख्यमंत्री वहां ऐसा परिश्रम खर हे आरोग्य आपके सेहत के लिए कर रहे हैं हम लोग मुंबई की स्वच्छता होनी चाहिए ना वो कर रहे और इसलिए पोल्यूशन भी कम हो रहा है और इसलिए मैं आपको इतना ही कहूंगा कि ये जो कमिटी है टाउन वेंडिंग कमेटी ये इकतीस अगस्त तक बननी चाहिए ऐसा मैंने निर्णय ले लिया वो कमेटी में आप ही लोग होंगे ये लोग होंगे ये इनके प्रतिनिधि होंगे और वही एक पॉलिसी बनाएंगे जहां लोगों को किसी बात की तकलीफ ना हो वहां पर हॉकर जोन बनना चाहिए बराबर? तो लोग भी आएंगे उधर लोक जी पर सामान खरेदी आपल्याकडून सामान घेतील आणि तेही खुश तुमचाही धंदा होईल आणि कोर्टाचं देखील जे काही आदेश आहे त्याचंही पालन होईल तुम्हाला आता लगेच एकतीस ऑगस्ट पर्यंत करतो मी आणि म्हणून आणि एकच सांगतो तुम्हाला बघा एक मिनिट पात्र फेरीवाले जे आहेत जे पात्र फेरीवाले आहेत त्यांच्याबद्दल मी महापालिका आयुक्तांशी बोलतो आणि त्यांची रोजीरोटी कशी चालेल बंद पडणार नाही याचा आपण प्रयत्न करूया बाबा त्यांनी काय सांगितलं कोर्टाने काय सांगितलं तुम्ही काय कारवाई करता गार गार। सार, सार, आता का पाहिजे का आपल्याला नियमाप्रमाणे आपल्याला रिलीफ दिला पाहिजे बरोबर आणि म्हणून बीएमसी ने एक सॉफ्टवेयर भी तैयार किया है तो उसमें और आप लोग मिलो कमिश्नर में आपका कुछ सुझाव है वो भी दे दो इसमें पूरी तरह पारदर्शकता होनी चाहिए ट्रांसपरेंसी होनी चाहिए कोई भी लीगल हॉकर्स के ऊपर अन्याय ना हो ऐसा काम अपने को करना जोन जो है वो जो आपकी कमेटी बनेगी वो भी सजेस्ट करेगी या हॉकरझ बनाएंगे तो हम लोगों को तकलीफ नहीं होगा लोग वहाँ आएंगे हमारा सामान लेंगे तो हमारा जिंदा हो जाएगा हमको पैसे मिलेंगे लोगों को भी तकलीफ नहीं हो यह दोनों को देख के अपने को चलना है सरकार का, का काम क्या है सरकार के लिए आप भी हमारे लिए सामान है सामान लेने वाला भी सामान है और इसलिए नागरिक और फेरी वाला जो हॉकर्स है इसमें हमें कोई भेदभाव नाही करणार सिर्फ फक्त एवढंच आहे की नागरिकांच्या ज्या काही ठिकाणी आपण चालण्याच्या जागा असतील हॉकर झोन नाही म्हणून तुम्ही बसले बरोबर हॉकर झोन बनवल्यानंतर तुम्हाला काय प्रॉब्लेम आहे सगळे लोक येतील तिकडे सामान घेतील तुमचा व्यवसाय होईल आणि म्हणून मी आता जास्ती काय बोलत नाही एवढंच सांगतो संजयजी आप भी बात करो कमिशनर मिलो मी बोलाय और आपका भी जो सुझाव है उनको दे दो क्योंकि तो अपने को जो पॉलिसी बनाना है पॉलिसी में कोई भी त्रुटिया न रहे कोई भी खामिया न रहे पॉलिसी फुल प्रूफ होनी चाहिए और यह सब लोगों को न्याय मिलना चाहिए यहाँ पर हमारी सब बहनें भी बैठी है मुख्यमंत्री लड़की बहन योजना के लिए सबको मिलने वाला है आप ध्यान रखो बराबर और सुनो अभी कुछ लोग इसमें कोर्ट में गए पहले बोले ये लाडली बहना ये क्या चुनावी जुमला है ये कुछ पैसे मिलने वाले नहीं मैं आपको बताता राखी बंधन के पहले आपके खाते में दो किस्त जाएंगे और विपक्ष कई लोग बोले विरोधी पक्ष बोल ले लड़की भाई ने भाव तो चुका बोले लड़का भाव ऊपर आन रहा जो लोग अभी आप लोग तो अपना व्यवसाय कर रहे हैं लेकिन आपके घर के बच्चे लोग पढ़े लिखे हैं ना बारहवीं है डिप्लोमा है डिग्री है उनको महीने के छह हजार आठ हजार और दस हजार रूपया महीने का शासन देने वाला महीने ये मालूम नहीं ना आपको अप्रेंटिसिप स्टाइफ मतलब वो कंपनी में या सरकारी दफ्तर में अप्रेंटिसिप करेगा ये देश में पहला राज्य है जो ऐसा निर्णय लेने वाला ये पहला राज्य है अपना महाराष्ट्र मतलब वो ट्रेंड भी होगा उसको ट्रेनिंग मिलेगी और महीने में पैसे भी मिलेंगे तो एक तो लड़की बहन होगी आप बीच बीच में बोलगा मत कि पक्ष संजय जी लड़की बहन हो गई लड़का भाऊ हो गया अभी आपके घर में अगर लड़की पढ़ रही है लड़का पढ़ रहा है तो लड़कियों को पहले 50 परसेंट फी सरकार देती थी क्या करने के लिए उच्च शिक्षा जिसको डॉक्टर बनना है इंजीनियर बनना है वकील बनना है आर्किटेक्ट बनना है पचास टका फीस गवर्नमेंट भरती थी 50 परसेंट आपको भरना पड़ता था अभी हमने 100 परसेंट पूरा खर्चा सरकार में उठा भी फायदा उठाओ इसका भी फायदा ले लो महिला बचत गट होता है बचत गट में कुछ आएगा ना तुम्ही महिला है ना कमिश्नर को मैंने बोला फायदा दे बचत गट जो है बचत गट पण वाढवा बचत गटाला देखील आपण निधी देण्याचा निर्णय ने घेतलेला आहे आणि म्हणून या सगळ्या योजना ज्या आहेत त्या योजना आता तुम्ही लाडकेच आहे म्हणून तिथे आले मुख्यमंत्री भेटला असता आता लाडकी बहीण लाडका भाऊ आते ये आता याच्यावर विरोधक टीका करू लागतो आता कुठं खड्डे पडले असतील मुले शहरामध्ये बोले माझा लाडका खड्डा त्यांना बहिणींना पैसे द्यायचे नाही ही योजना रद्द झाली पाहिजे असं त्यांचं म्हणणं आहे हे चालेल तुम्हाला आपण अन्नपूर्णा योजना केली वयोश्री योजना केली शेतकरी वीज बिल भी माप योजना केली ज्येष्ठ लोकांना तीर्थक्षेत्र यात्रा पण आपण योजना केली आता पोटदुखी झालेली आहे पेट दर्द हुआ है। उसके लिए भी हमने इलाज रखा है बाळासाहेब ठाकरे आपला दवाखाना आहे दवा का तुमच्याकडे एरियामध्ये आहे ना त्याच्यामध्ये मोफत नाही इलाज वेळ तुमचा रखत आता माला संगा तुम्हें अभी बताओ ये जो लोग योजना के खिलाफ है ये लोग बोले पैसे कहाँ से लाएंगे अरे बोले ये एक शिंदे जबान देता है तो जबान पूरा करने वाला है नाथ शिंदे है हमारा सरकार जो बोलेगा वही करता है और जो होने वाला वही बोलता है पुरे पैसे का इंतजाम आम्ही पूर्ण पैशाचं पूर्वीधान आम्ही केले आणि म्हणून या ठिकाणी एवढेच सांगतो हे सगळे बघा तुमचा सक्का भाऊ मी आहे मला सक्की बहिणी एक होती आता माझ्या महाराष्ट्रात लाखो बहिणी मला भेटली पण ते सावत्र भावाला लक्षात ठेवलं पाहिजे तुम्ही ते या योजनेमध्ये खोडा घालायला आहे योजनेमध्ये कोर्टामध्ये गेले योजना रद्द व्हावी म्हणून एक मिनिट योजना रद्द व्हावी म्हणून कोर्टात गेले पण कोर्टाने त्याला स्टे दिलेला नाही मला विश्वास आहे माझ्या बहिणींच्या बरोबर माझ्या भावांच्या बरोबर कोर्ट अन्याय करणार नाही कोर्ट पण पौर न्याय देईल आणि म्हणून एकच तुम्हाला सांगतो हे ठीक आहे आपलं बाकी योजना आहे तुम्हाला माहीत पडल्या पाहिजे म्हणून मी सांगितल्या मुंबई शहर क्या है मुंबई शराबे मुंबई में कहा से लोग आते देश में से आते दुनिया भर में से आते सब जगह से आते और इसलिए मुंबई को भी स्वच्छ और सुंदर रखना ये हमारा काम है है ना काम अपने कहा है क्या हम रोजी रोटी कमाते हैं मुंबई में एक भी आदमी भूखा सोता है क्या बताओ ऐसा कोई शहर है क्या सबका पेट भरता है इसका नाम है मुंबई शहर और इसलिए हम लोग देने वाले हैं हम लेने वाले नहीं है और इसलिए हमको देना है और आपको भी न्याय देने के लिए ये सरकार बैठी है यहाँ पर इसलिए जल्द से जल्द ये ताबड़ तो योजना शुरू हो जाएगी ये हमारी कमेटी बनेगी कमेटी में आप लोग रहेंगे और जल्द से जल्द ये हॉकर जोन जो है उसका भी निर्माण होगा इक्कीस अगस्त बोले तो अभी आज कितना तारीख है दो तीन तारीख फटाफट उसको हम लोग करते हैं और जब तक आपको जो तकलीफ न हो इसके लिए भी मैं बात करता हूं और अभी आपको संजय निरुपम जी हमारे सभी लोग मंच पे बैठे वो सब लोगों को मैं धन्यवाद देता हूँ और आप सभी लोगों को मैं यहाँ पर आए आप आपका समय निकाल कर इसलिए मैं आपको भी धन्यवाद देता हूँ आप खाली ध्यान रखना ये सरकार जो है ये आम आदमी का सरकार है ये गरीबों का सरकार है ये मैले वालों का सरकार है ये ढेली वालों का सरकार ये किसानों का सरकार ये आम आदमी का सरकार ये मेरी महिलाओं का सरकार है मेरे भाइयों का सरकार है इसलिए सरकार ने किसी से अन्याय नहीं होगा इतना ही मैं कहता हूँ भाईचारे से ग्राहक हमारा कस्टमर अपना भगवान होता है। बराबर ना उसके साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए उसके साथ जब हम एक दूसरे से अलग नहीं है एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते और इसलिए उनको भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए आपको भी तकलीफ नहीं होनी चाहिए ऐसा रास्ता हम निकालेंगे आपका व्यवसाय भी चलेगा जनता को तकलीफ भी नहीं होगी ऐसा काम ऐसा रास्ता निकालने को मैंने मुंबई महापालिका कमिश्नर और पुलिस को कहा है और आपको उसका जल्दी नतीजा देखने को मिलेगा फिर मैं इतना ही कहूँगा, ये तो जो लोग ईमानदारी से अपना धंधा करते उनको न्याय मिलना चाहिए पूरी लिस्ट में संजय जी इसमें भी पूरी ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए इसका ख्याल आप लोग देखो और कोर्ट का भी जो मान है सम्मान है वो भी रखा जाएगा ये भी हमें देखना है धन्यवाद जय हिंद जय महाराज